तो तुम में से किसी ने सोचा है पूरी दुनिया में कौन से वो 3 ट्रैक्टर होंगे जो मिलते ही नहीं हैं? तो आज मैं आप लोगों को बताने जा रहा हूँ टॉप 3 रेयरेस्ट ट्रैक्टर इन द वर्ल्ड दैट यू नेवर बाय। होंगे लेकिन बहुत पुराने होंगे, विंटेज के रूप में होंगे। तो नंबर 3 पे आता है फार्मोल एम ट्रैक्टर। नंबर 2 पे आता है फोर्ड 89 ट्रैक्टर। और फर्स्ट वाला देखना चाहते हो जो तो बहुत फेमस है, तो शिव जी के भक्त हो तो वीडियो को लाइक तो कर ही दो, चैनल को सब्सक्राइब कर ही देना। और देखो, मेरे को पता है तुम में से बहुत सारे लोगों ने इनके नाम भी नहीं सुने होंगे। और फर्स्ट वाला है जॉन डियर का 4020 ट्रैक्टर।